नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नम्रता भदौरिया, इंडियन यूट्यूबर, और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरीके से सर्दी जुकाम और बुखार का काढ़ा तैयार करके आप घर में ही अपने जुकाम बुखार को सही कर सकते हैं। आज मैं वो काढ़ा बताऊंगी आपको जो आपके घर में छोटे बच्चे भी होंगे तो वो भी बड़े स्वाद से पी सकते हैं, क्योंकि अगर आप दवाइयाँ लेकर के आते भी हैं तो वो दवाइयाँ बच्चे नहीं खा पाते हैं आराम से, क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं तो वो आराम से नहीं खा पाते हैं, फिर आपको ज़बरदस्ती करना पड़ता है। तो ये जो काढ़ा मैं बताऊंगी आपको, ये काढ़ा जब आप बनाएंगे तो आप चाहे बच्चों को दो या बड़ों को दे, तो ये सबके लिए ही फ़ायदेमंद है। ये काढ़ा बहुत ही टेस्टी होता है। टेस्टी के साथ साथ ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कि काढ़े को मैंने कैसे तैयार किया है। और इस काढ़े के जो इंग्रेडिएंट्स है ये आपको सभी आपके किचन में मिल जाएगा। आप अपनी यानी कि जो मैं इसमें इंग्रेडिएंट्स यूज करूँगी तो ये आपको घर में ही मिल जाएगा। और जुकाम कितना भी भयंकर हो तो आपको इस काढ़े से पूरा फ़ायदा मिलेगा दोस्तों। और दोस्तों, जुकाम तो बदलते मौसम में जुकाम तो हो ही जाता है, बच्चों को भी हो जाता है, बड़ों को भी हो जाता है। और ये जो काढ़ा है ये किसी को भी नुकसान नहीं करेगा, चाहे कोई भी पी ले, या छोटा बच्चा या बड़ा बच्चा, चाहे कितना भी छोटा बच्चा हो उसको भी आप पिला देंगे तो उसको भी ये काढ़ा फ़ायदा करेगा। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि मैंने ये इस काढ़े को किस तरीके से तैयार किया है। तो हम सबसे पहले चलते हैं गैस की तरफ। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने लिया है एक बाउल, और इस बाउल में दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और बहुत ही ज़्यादा आपको ये जो मैं आपको आज का काढ़ा बताऊँगी बहुत ही फ़ायदा करेगा। तो चलिए, सबसे पहले हम बाउल में 1 गिलास पानी डाल देंगे, और यहाँ पर मैंने सादा पानी लिया है तो यहाँ पर 1 गिलास पानी डाल देंगे। और अब इसमें हम जो इंग्रेडिएंट्स डालेंगे दोस्तों, आप वीडियो पूरा देखिएगा, अदरवाइज़ आप कुछ नहीं समझ पाएंगे। इसमें अगर एक आध भी कोई इंग्रेडिएंट्स रह गया तो आपका काढ़ा उतना फ़ायदा नहीं करेगा, फिर आप मुझसे कमेंट करोगे कि आपका काढ़ा फ़ायदा नहीं किया है। तो चलिए, अब इसमें मैंने पानी डाल दिया। अब इसमें एक उबाल आने के बाद में हम डालेंगे ये इलायची। यहाँ पर मैंने 2 छोटी इलायची ली हैं, इसको हम कूट लेंगे, और कूटने के बाद में हम इसको इस तरीके से आप कूट लें और इसे पानी में डाल दें। अब इसके बाद में दूसरा इंग्रेडिएंट्स है यहाँ पे काली मिर्च, ये देखिए। और ये काली मिर्च यहाँ पे मैंने 4 ली हैं, 4 दाने। इसको भी हम कूट करके इस पानी में डाल देंगे। दोस्तों, वीडियो ज़रूर पूरा देखिएगा, वरना आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पे चलिए, सबसे पहले हम इसको कूट के डाल देते हैं, और इसके बाद में हम इसमें डालेंगे तुलसी की पत्तियाँ। ये देखिए, तुलसी की पत्तियाँ इसमें हम डाल देंगे। इसको हम ऐसे ही डाल देंगे, तुलसी की पत्तियों को। और अब इसके बाद में ये जो काढ़ा हम बना रहे हैं, इस काढ़े को आपको सिम आँच पे बनाना है, यानी कि स्लो आँच पे बनाना है। गैस बिल्कुल सिम कर दीजिए, उसमें बनाइए आप। तो अब इसमें हम डालेंगे 1 गिलास दूध, ऐसे 1 गिलास। और दोस्तों, अगर आप सादा दूध पिलाएंगे तो सर्दी जुकाम और ज़्यादा बढ़ जाता है और नुकसान करता है ये, क्योंकि दूध से खांसी बढ़ जाती है। अगर आप सादा दूध पिलाएंगे तो उससे खांसी बढ़ जाती है। और इसमें हम डाल देंगे दूध, और आप इस तरीके से इसको पिलाएंगे बना करके तो खांसी और जुकाम अच्छा होता है। तो चलिए, सबसे पहले यहाँ पर हम डाल देंगे 2 लौंग। यहाँ पर मैंने 2 लौंग ऐसे ही डाल दी हैं, आप चाहें तो इसे कूट के डाल दें। अब इसमें हम 1 उबाल आने देंगे, क्योंकि अभी हम और इंग्रेडिएंट्स यूज करेंगे। और आप पूरा वीडियो देखिएगा, वरना आपको, मैं बार बार बोल रही हूँ वीडियो में, आप पूरा देखिएगा, वरना फ़ायदा नहीं करेगा ये काढ़ा आपको। तो ये देखिए, इसमें 1 उबाल आ चुका है। अब इसमें हम डालेंगे अदरक। ये देखिए, यहाँ पे मैंने 1 इंच अदरक लिया है, और इसको हम कूट के डाल देंगे। आप इसे या तो कूट लीजिए या फिर आप इसे कद्दूकस कर लीजिए। तो चलिए, मैं कूट के इसमें डाल देती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने अदरक को कूट लिया है। अब हम इसको डाल देंगे ऐसे। हाँ, अगर आप अदरक पहले से ही दूध में डायरेक्ट डाल देंगे तो आपका दूध, ये जो काढ़ा बना रही है, फट भी सकता है। अब इसमें दोस्तों, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने डाला आधा चम्मच चाय पत्ती। ये दोस्तों मात्र टेस्ट के लिए है, और ये कोई नुकसान नहीं करेगा, ना बच्चों को, ना बड़ों को, ना किसी को।
तो आप इस तरीके से थोड़ा सा इसे मिक्स कर दीजिए। अब इसको आप सिम आंच पर पकने दीजिए। ये सारे इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद में आप इसे सिम आंच पर करीबन 5 से लेकर 7 मिनट तक इसको पकने दीजिए। जब आप इसको इस तरीके से पकाएंगे तो इसमें जो हमने सामग्री यूज किया है उसका पूरा तत्व निकल आएगा इस काढ़े में, और तभी आपको फ़ायदा करेगा। आप जल्दबाजी में काढ़ा को ना बनाएं, थोड़ा इसमें टाइम लगेगा, मेहनत पड़ेगी। तो अब इसमें हम डालेंगे लास्ट में स्वाद के लिए चीनी, क्योंकि बच्चा हो या बड़ा हो इसे बड़े आसानी से पी सकता है। चीनी डालने के बाद आप इसे आधा मिनट के लिए और खौलाएं और इसके बाद काढ़ा बनके तैयार हो चुका है। अब इस काढ़े को हम एक गिलास में छान लेंगे। अब इसको मैं आपको आगे बताऊंगी कि मतलब किस तरीके से आपको इस काढ़े को यूज करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे काढ़े को छान लिया है। और दोस्तों इस काढ़े को आप सुबह, शाम और दोपहर 3 बार, जब आपको सर्दी जुकाम हो तो आप 3 बार इस काढ़े को पी लें तो आपका जुकाम सर्दी पूरा गायब हो जाएगा। क्योंकि इसमें जो काली मिर्च है उससे भी फ़ायदा, वो भी गर्म होता है, लौंग वो भी गर्म होता है, अदरक भी फ़ायदा करता है, और तुलसी की पत्ती जो गलत बैक्टीरिया होती हैं, जो इन्फेक्शन होता है जुकाम का, वो सारा ख़त्म कर देता है। तो आप इस तरीके से इस काढ़े को यूज कीजिएगा सुबह, दोपहर, शाम। दोस्तों 3 बार आप इसको यूज करिए, 2 दिन लगातार यूज करिए इसको। ये कोई आपको नुकसान नहीं करेगा। आप 2 दिन लगातार इसे यूज करिए, आपका सर्दी जुकाम बिल्कुल अच्छा हो जाएगा। और इस काढ़े को आपको गरम गरम लेना है। जैसे आप चाय पीते हैं सिप लेके, तो उसी तरीके से सिप ले लेके धीरे धीरे से आप इसको पीजिएगा। बिल्कुल दोस्तों चाय के तरीके से पीना है इसको, तभी इसका आपको पूर्ण तरीके से फ़ायदा मिलेगा इसका आपको। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें इस वीडियो को, ताकि वो भी इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों इसको 3 बार सुबह, दोपहर, शाम आपको इस काढ़े को यूज करना है और गरम गरम यूज करना है। तो आप देखना आपका सर्दी जुकाम चुटकियों में गायब हो जाएगा और आपको पूरा फ़ायदा मिलेगा। अगर आपकी नाक भी बंद होगी तो वो भी खुल जाएगी इससे, क्योंकि इसमें सारी अच्छी चीज़ें मिलाई हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। एक लाइक ज़रूर दे दिया करिए, ताकि उससे मुझे थोड़ा सा प्रोत्साहन मिलता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मैं मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।